ये देखो भाई क्या भयंकर चीज़ देखी भाई साहब, देख रहे हो ओवरलोड की वजह से बीच में से भाई टेढ़ा हो गया पूरा पूरा। ये देखो भाई साहब, टूटा कहाँ से है? ओहो वो नीचे से ना एक्सल टूट रखा है भाई। हाँ उसका एक्सल ही टूट गया भाई। तो ये होता है ओवरलोड का, कितना नुकसान हो गया। अब देख ले, जितने का इसका काम नहीं था ना भाई, तो इससे ज़्यादा का नुकसान हो गया। कतई बीच में से टूट गया भाई।